यहाँ एक बार मैक्सवेल को फिर बॉल और ये मैक्सवेल ने उठा दिया शॉट। काफी अच्छा है, फिर रन लेंगे अपनी थार से। ये देखिए निकल गए, काफी सुंदरता से निकले। और ये क्या, ये आउट हो सकता है। और ओह माय गॉड, काफी पेचीदा और करीबी मामला रहेगा ये। ओहो, करीबी मामला लग रहा मुझे। और ये एम्पायर का रिव्यू, और ये गई है, बल्ला नहीं आया है, आउट हो सकते हैं।